वेलकम माय यूट्यूब चैनल दोस्तों। आज मैं आपको कुछ कबूतर दिखाता हूँ कि आज मैंने बाहर किया है। ये देखो सारे पट्टे तैयार हो गए। ये देखो छोटे छोटे बच्चे तैयार हो गए बिल्कुल। इंशाल्लाह अगर सही धूप निकले तो फिर इसको हम बिल्कुल बाहर निकालेंगे। बिल्कुल देखो 35 वाला का बच्चा है। ये देखो ये कबूतर बेहतरीन कबूतर है। खास करके ये देखो जो बाहर निकला है। ये देखो ये बच्चा देख बहुत प्यारे प्यारे पट्टे तैयार किए।